राम राम दोस्तों, आज मेरे गांव में जबरदस्त बारिश हुआ। इस बारिश में मुझे एक आइडिया आया कि चलो मारते हैं आज सेट पोज, देखते हैं। आइए आपको भी दिखाते हैं। पहला पोज आसमान की तरफ देख कर मारा। नहीं यार, मजा नहीं है, कुछ पर्सनालिटी है अपना। आइए चलिए, तो यहाँ से पहले ये खा लिया एकदम जबरदस्त, तो लाला मुन्ना को दे दी। तो गाइस अब मैं पोज मारने चल रहा हूँ। तो कैसा लगा आपको ये पोज? अगर आपको ये पोज अच्छा लगा हो तो दिल से एक सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा। तो बाय बाय दोस्तों, अब कल अगले वीडियो में मिलेंगे। तो टाटा बाय बाय।